एक जंगल में एक ईमानदार कुत्ता रोज पेड़ों की रखवाली करता था। वह हर सुबह जंगल का चक्कर लगाता और जानवरों को सुरक्षित रखता। एक दिन एक शरारती बंदर कुल्हाड़ी लेकर आया और पेड़ों को काटने लगा। कुत्ते ने उसे रोका, लेकिन बंदर गुस्से में आ गया और कुल्हाड़ी से कुत्ते पर हमला कर दिया। कुत्ता घायल हो गया, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी। उसने तुरंत पुलिस को खबर दी। थोड़ी देर में पुलिस आई और बंदर को पकड़ लिया। अगर आप भी जंगल बचाना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें। ऐसी कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करें